हम सब की ज़िंदगी एक पैगाम देती है कि तुम्हें वापस जाना है, कहीं और जाना है। वो कहाँ जाना है वो इल्म इंसान के पास कोई नहीं है। इसलिए बेशुमार फ़िक्र बन गए। कोई अल्लाह का मुनकर हो गया। दुनिया की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी की बात ये है कि अल्लाह कोई नहीं है। पहले गैर मुस्लिम होते थे, अब हमारी नस्ल भी बहुत ज़्यादा फैशन के तौर पर, क्योंकि कोई अकल की बात तो है नहीं। कोई देवी देवताओं जानवरों के आगे झुक गया। किसी ने मौत के बाद की ज़िंदगी का ही